दोस्तों ये लड़की क्लास में आकर बोलती है कि देखो मेरे बर्गर में कुछ था जिसकी वजह से मेरा मुंह कट गया और मेरे मुंह से ब्लड आ रहा है। तभी ये टीचर बोलती है कि तुम जाओ और अपने जेब से ब्लेड निकाल लेती है, जिसके बाद ये टीचर गुस्से में बच्चों के कपड़े फाड़ने लग जाती है और तभी ये दोनों बच्चे आ जाते हैं और ये मैडम यहाँ से चली जाती है। तभी ये देखते हैं कि अलमारी में से कपड़े गायब है और जब ये लड़की अपने ड्रेस को सजा रही होती है तो ये मैडम यहाँ आती है और इस लड़की को पानी लाने भेज देती है, जिसके बाद ये मैडम इस कपड़े को कटर से कटने लग जाती है। उसके बाद क्लास में सबको खड़ा करके बोलती है कि ये लड़कियां बहुत ही गंदी है और अपने एक दूसरे के कपड़े फाड़ती है, जिसके बाद ये लड़की को पकड़ के लाती है और बोलती है इस कपड़े को फाड़ो। तभी ये दोनों आ जाते हैं जिससे सभी बच्चों को सच्चाई पता चल जाती है।